हाय गाइस, मैं अजीत। सर्दी खांसी का देसी घरेलू रामबाण नुस्खा। थोड़ी सी लौंग को तवे पर भूनकर उसका पाउडर बना लें। मात्रा: छोटे बच्चों के लिए 1 चुटकी में थोड़ा सा शहद मिलाकर दिन में 3 बार दें और बड़ों को इसकी मात्रा दोगुनी कर लें। विशेष ध्यान रखें कि कम से कम 20 मिनट तक कुछ भी न खाएं न पिए। 3 दिन तक नियमानुसार ये नुस्खा उपयोग में लाने से पुरानी खांसी चली जाती है। और ठंड का मौसम है, इसलिए थोड़ा स्वेटर और टोपी पहनने का कष्ट करें। बच्चे को विशेष रूप से इससे बचाएं, क्योंकि ठंड के मौसम में बच्चे थोड़ा ज़्यादा बीमार पड़ते हैं। और खान पान का भी ध्यान रखें, जिससे उनका स्वास्थ्य ठीक रहे।